हेलो फ्रेंड्स, गुड मॉर्निंग। सुबह हो चुकी है और आजकल सुबह बहुत अंधेरा रहता है। 6:30 बजे तक मौसम बदला हुआ है यहाँ का। 2-3 दिन से बहुत बादल हैं, उस वजह से 6:30 तक अंधेरा ही रहता है, रोशनी नहीं हो पाती है। और फेरी बहुत तंग कर रही है। आज तीसरा दिन हो गया है। मेरी भी तबीयत ठीक नहीं लगती है। रात में नींद हमारी पूरी नहीं होती है तो हमारी तबीयत ही ख़राब हो जाती है। वो क्या है, बच्चे के पास बैठती नहीं है। अब एक दिन तो उसे पेन था, बच्चा हुआ है जिस दिन, उस दिन तो वो शांत थी पूरी रात और पूरा दिन आराम कर रही थी, सो रही थी। खाना भी नहीं खाया था उसने। और फिर 2 दिन से उसे अंडा बॉईल करके दे रही हूँ मैं, अंडे खा रही है वो। टेंशन हो गई थी क्यों नहीं खा रही है, तो डॉक्टर ने बताया कि पेन था एक दिन, तो शायद 1 दिन बाद खाएगी, अभी रिलैक्स होएगी तो। और फिर उसने खाना चालू किया तो उसको 2 दिन से अंडे दे रही हूँ सुबह शाम। और दूध भी पिया है उसने रात में। और बच्चा छोटा है ना, इसलिए बहुत रोता है। क्या है, उसे दूध पिलाना पड़ता है, फेरी को पकड़ के लिटाना पड़ता है। फेरी बैठती नहीं है क्योंकि वो सीधे बैठ जाती है। और बच्चे बिल्कुल इतने से होते हैं, छोटे से पग के, तो उनका बहुत केयर करना पड़ता है, देखना पड़ता है। और बहुत जल्द मैं आपको मिलवाऊंगी फेरी के बच्चे से। अभी बहुत छोटा है और हीटर भी लगाना पड़ रहा है क्योंकि मौसम ठंडा है। तो थोड़ी मतलब दिन में 3-4 बार मैं हीटर चालू कर रही हूँ कि थोड़ा गर्माहट रहे वहाँ पर, ठंडा ना रहे। फेरी का तो चल जाता है, फेरी तो घूमती रहती है बाहर क्योंकि जाना पड़ता है उसे, फ्रेश होने भी बाहर ही जाती है, उसकी आदत बनी है, रूटीन, तो बाहर निकल जाती है, थोड़ा घूम आती है। लेकिन बच्चा तो अभी छोटा है और आंखें खुलने में 20 से 25 दिन इन लोग को लग जाते हैं, उसके बाद आंखें खुलती है। लेकिन बहुत तेज़ हैं फेरी के बच्चे, आज तक जितने भी हुए हैं बहुत एक्टिव रहते हैं, बहुत तेज़ रहते हैं। इतना चिल्ला रहा है वो, इतना चिल्लाता है रात में, सोता बहुत कम है, चिल्लाता ज़्यादा है। चलिए सुबह के काम निपटा लूँ जब तक मैं। आज ब्लेंडी के पैर में कुछ लग गया है, घूमने गया था, हो सकता है कांटा वगैरह लगा हो। बैठा है ना, लग रहा है इसके पैर में ही, देख के समझ में आ रही कुछ लग गया पैर में। लड्डू, पोगो खेल रहा है आपके साथ, लकड़ी ले ली लड्डू की। क्यों पोगो, हट, मत तंग करना मेरे लाडू को। खेल रहा है लड्डू के साथ, हट हट। अच्छा, लकड़ी ले लेके जा रहा है, देखो खेल रहा है लड्डू के साथ। लड्डू अच्छा लग रहा है आपको, खेल रहा है। चलो उठा के लाओ लकड़ी, लड्डू ने दी है ना लकड़ी, बोलना लेके आओ। चलो बोल दो मैं मारूंगा। ओले भैया आप भागा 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 पोगो। ना बेटा, ना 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 बेटा, उसको लगी हुई है, ब्लेंडी को लगी है ना। ना बेटा ना। चलो चलो, बहुत तंग करता है पोगो, बहुत ज़्यादा। सीध रहो। ये साइड आपको मैं दिखा रही हूँ, ये शेड लगा है साइड में और यही रूम बना हुआ है, हमारा बेडरूम है एक यहाँ पर। यहाँ बिल्ली ने भी बच्चे दिए हैं, मतलब इतनी डिस्टर्ब हो रही हूँ अभी 3-4 दिन से मैं। ये पूरी ऊपर शेड में कहीं दिए हैं बच्चे। अब देखूंगी छत में जाके, तो वो पूरी रात खटर खटर आवाज़ें आती रहती हैं, बहुत ज़्यादा आवाज़ आती है। यही तो बहुत लगी हुई है अभी, कल ही तोड़ी थी, बहुत पक भी रही हैं, साथ साथ में तोड़ना भी ज़रूरी हो जाता है। और खट खट, देखिए दिख रही होगी बिल्ली आपको, देखिए छोटा सा बच्चा देख रहा है बिल्ली का, कितना प्यारा दिख रहा है,
चलिए छत से देखते हैं हम जाके। अब भी झांका था उसने, छोटा सा बच्चा बिल्ली ने दिया है। तो वो भी 3 दिन से बहुत हल्ला हो रहा है, आवाज़ें आ रही हैं रात भर, खट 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 वहाँ आवाज़ आती है और उसके बाद उसकी आवाज़ सुन के ब्लेंडी और पोगो भौंकते रहते हैं। उसी से मेरी तबीयत ही ठीक नहीं लग रही है 3 दिन से। क्या नींद पूरी नहीं हो रही है और दिन में आदत नहीं है अपनी लेटने की, तो तबीयत लग रहा है जैसे ख़राब हो रही है। इतनी प्यारा लग रहा था बिल्ली का बच्चा छोटा सा। चलिए दिखा, ये देखिए ऊपर ऐसा शेड लगा है ना जो, तो इसी में साथ में ये बेडरूम बना हुआ है हमारा। एक बेडरूम यहाँ है और बाकी ऊपर है बेडरूम, तो ये बिल्कुल बाजू में है, शेड लगा हुआ है। तो इसमें बिल्ली ने दिए हैं बच्चे, तो पूरी रात आवाज़ आती रहती है, खट खट होते रहते हैं। और इनकी आवाज़ से मुझे तो दिक्कत हो ही रही, क्योंकि 3 दिन से फैरी का बच्चा भी तंग कर रहा है और यहाँ बिल्ली के बच्चे हुए हैं, वो खट खट होते रहते हैं और उस वजह से ब्लेंडी और पोगो भौंकते, पूरी रात इन लोग हल्ला करते रहते हैं। जाम भी बहुत लगे हुए हैं, एक दो रोज़ तोड़ ही लेती हूँ खाने के लिए। ये देखिए पोगो साथ साथ घूमता रहता है, जहाँ जाऊँगी वहीं घूमेगा वो। डर रहा है, बहुत तेज़ है, बहुत ज़्यादा, बिल्कुल पूरी एक्टिंग उसकी कट कट होती है। बहुत देखो लड़ाई करता है ब्लेंडी से, बहुत ज़्यादा। ये देखो पूरे डब्बे, अगर प्लास्टिक के डब्बे दे दिए हमने, वो कुछ भी नहीं बोलता है। सोचो आप वो काट खाए तो इनका क्या हाल हो। बहुत ज़्यादा तंग करते हैं इन लोग। अभी तो फेरी चलो अंदर है, लेकिन ये पोगो, ब्लेंडी चलो पीछे। ये देखिए बिल्कुल ये रूम है अपना बाजू में ही, और ये खिड़की लगी है, और ये देखिए ऊपर शेड दिख रहा है जहाँ से आवाज़ आती रहती है। ये खिड़की बनी हुई है बेडरूम की। ये देखिए यहाँ से ऊपर बिल्ली के बच्चे हैं, खट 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 आवाज़ आती है और उसी की आवाज़ से इन लोग भौंकते हैं रात भर। ये छत में आई हूँ मैं ऊपर, ये देखिए कितना अच्छा उन्होंने बनाया है यहाँ पर। ये दरवाज़ा तो दिया है, ग्रिल भी लगी है, इतनी हैवी, देखिए पूरे में ग्रिल लगाई हुई है उन्होंने। ये देखिए कूलर के पास छोटा सा बच्चा दिख रहा है। ये देखिए कितनी मजबूती से पूरा ग्रिल उन्होंने बाहर भी लगाया है और अंदर साइड दरवाज़ा है। पूजा के लिए अब भी फूल तोड़ा है मैंने, क्योंकि सुबह नहीं तोड़ा था, क्योंकि फेरी लोग के कपड़े वपड़े छूने पड़ते, फेरी लोग को छूने पड़ते हैं, इसलिए अभी जैसोन के, और ठंड में बहुत ही कम फूल हो रहे हैं, बिल्कुल छोटे छोटे से फूल आ रहे हैं जैसोन के, और गेंदे के तो खैर बहुत लगे हुए हैं। चलिए पूजा कर लूँ, मंदिर की सफाई करनी है आज मुझे। ये देखिए मंदिर की सफाई होनी है, रोज़ टल जाता है, जब सोचती हूँ करनी है सफाई तो भूल जाती हूँ। पूजा करके नीचे चली जाती हूँ, क्योंकि ऊपर हमने बनाया हुआ है माता का मंदिर। इतना सुंदर लग रहा है मंदिर। चलिए पूजा भी हो गई है मंदिर की। रात में कल हमने बनाया था इडली सांभर बना था, तो इडली बच गई है, तो देखती हूँ आज नहीं तो नाश्ते में उसी को फ्राई करूँगी। और कल तैयारी हुई थी, सबको खाना था डोसा, तो बैटर एक मंगवा लिया था पैकेट, लेकिन मैंने बोला नहीं घर में ही बनाएंगे तो वो ज़्यादा बनते हैं। तो कल मैंने भिगो के और पीस के रखे हुए हैं, लेकिन ठंड की वजह से अच्छे फूले नहीं थे, तो अभी मैं धूप में रखाई हूँ। तो आज तैयारी होएगी डोसा बनाने की, क्योंकि एक बार मैंने डोसा बनाया, मुझसे बहुत अच्छे से बन गया है, क्योंकि मैंने कभी बनाया ही नहीं था डोसा। तो
एक बार ट्राई करा, बहुत अच्छे से बना। तो मैंने आज स्वाति को बोला कि आज हम बनाएंगे ना तो देखना हम दोनों से ही बनने लगेगा, क्योंकि हम लोग ने कोशिश की नहीं थी बनाने की। इडली मैं बना लेती थी, अब आज डोसे की तैयारी होनी है और देखते हैं नाश्ते में अगर अलग कुछ बनेगा तो वो बनाएंगे। चलिए चाय बना रही हूँ। खेल रहा है लड्डू, अभी धूप रहती है इस साइड थोड़ा। फिर इतनी बिही उतरी है, अभी तोड़ के लाई हूँ। बहुत ही अच्छी बिही है, देखिए पकने लगती है ना। अपन सोचो ना तोड़ो तो ये देखो गिर जाती हैं, ऐसे पक्षी खा लेते हैं। खिलौने से खेल रहा है लड्डू, बहुत अच्छा है, गुड बॉय। इसे हम रोज़ सिखाते हैं, खेलता है खिलौने। फिर बोलो इसमें टोकरी में सब रखते जाओ बेटा, तो सब अच्छे से रख देगा उठा के। सब देखो अपने मोजे उजे भी रख रहा है उठा के। खेल का खेल हो जाता है बच्चों का, और समझदारी भी आ जाती है कि हमने फैलाई है कोई चीज़ खिलौने तो उसे हमें अच्छे से रखना है बास्केट में। अब इसी में बैठ के खेलता रहता है और उसी को अच्छे से जमाने भी लगता है।